खूब करने के लिए तेरे पास टाइम है नौजवान, मगर तेरे पास नमाज पढ़ने के लिए टाइम नहीं है। 5 मिनट 10 मिनट की नमाज तू पढ़ नहीं सकता। सुबह से शाम तक तू क्रिकेट खेल सकता है, तू देख सकता है, तू मेहनत कर सकता है। 6 इंच का पेट है, 6 दिन काम करता है। कितना कितना 6 दिन काम करता है। इस 6 इंच के पेट के लिए तू 6 दिन काम करता है, और उस जन्नत के लिए तेरे पास 6 मिनट नहीं है नमाज पढ़ने के लिए।